हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। मेरा नाम है जाबिर और आप देख रहे हैं जाबिर मेडिकल हेल्प। फ्रेंड्स, आज का वीडियो सिर्फ बेनाड्रिल के बारे में है, बेनाड्रिल का फार्मूला। तो फ्रेंड्स, ये स्पेशली यूज़ किया जाता है खांसी, सर्दी और गले में खारिश के लिए। फ्रेंड्स, बेनाड्रिल जो सिरप है ये मार्केट में 150 ml में अवेलेबल है, छोटा भी आता है, 50 ml में भी आता है। फ्रेंड्स, जो बेनाड्रिल है ये एक बेस्ट क्वालिटी का प्रोडक्ट है और इसका रिजल्ट बहुत ज़्यादा देखा गया, बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट है। क्योंकि फ्रेंड्स, ये जॉनसन एंड जॉनसन प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का प्रोडक्ट है। इस कंपनी के बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं जिनका अच्छा रिजल्ट देखा गया है। और अगर इसकी बात करें कंपोजिशन की, तो कंपोजिशन में इसमें डाइफेनेरामाइन, हाइड्रोक्लोराइड और अमोनियम क्लोराइड और सोडियम और एथानोल 95, इसका जो कंपोजिशन है, इसका जो कंटेंट्स है बहुत अच्छा है। इससे खांसी में बहुत ज़्यादा आराम आता है। और फ्रेंड्स, डोज तो वैसे डॉक्टर इसकी बताता है, लेकिन इस पे लिखा हुआ भी है 2 साल से नीचे बच्चे को, 2 साल से छोटे बच्चे को ये बिल्कुल भी ना दें। और अगर बच्चा 2 से 5 साल का है तो आपको 1 से 2 टीस्पून यानी कि 2.5 ml इसको दे देना चाहिए। और 6 से 12 साल का है तो आप 5 ml दे सकते हैं। और ओवर 12 साल से बड़ा है तो आप इसको 10 ml दे सकते हैं। ये दिन में 2-3 बार देना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं देना चाहिए, क्योंकि इसका बहुत अच्छा कंपोजिशन है। इससे बहुत आराम मिलता है पेशेंट को, खांसी में, गले की खारिश में, सर्दी लग जाए उसमें भी ये काम करता है। बेनाड्रिल बहुत ही अच्छा कंपनी का प्रोडक्ट है और बहुत ही इसका रिजल्ट देखा गया है। फ्रेंड्स, इस दवाई को लेने के बाद ड्राइविंग नहीं करना चाहिए इस दवाई को लेने के बाद। और ये इस प्रोडक्ट को डॉक्टर भी मानते हैं क्योंकि ये बहुत बेस्ट क्वालिटी का प्रोडक्ट है। तो फ्रेंड्स, जो मैंने इसका जो है, बात कर लेते हैं इसके MRP की। इसका MRP है 99 रुपीज़, 99 रुपये। ये आपको प्रिंट रेट पे ही मिलेगा, क्योंकि ये स्नड का प्रोडक्ट है। बाकी फ्रेंड्स, मैंने आपको सब कुछ बता दिया है। बच्चों की पहुंच से इस दवाई को दूर रखना चाहिए। मैंने आपको सब कुछ बता दिया है। बेनाड्रिल, BENADRYL का फॉर्मूला, जॉनसन एंड जॉनसन प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का नाम है। ये बेनाड्रिल है तो ये इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल प्रोडक्ट लिया है। बाकी फ्रेंड्स, अगर आपको कोई सुझाव हो मुझे कमेंट बॉक्स में करें। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और फ्रेंड्स, वीडियो को शेयर कर दीजिए दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना तो मत भूलिएगा। मैं आपके लिए इंटरेस्टेड वीडियो लेकर आता रहता हूँ। थैंक यू वेरी मच।